हेलो एवरीवन, आई एम रुचि. वेलकम टू माय चैनल रेकन क्लासेस. माय टुडेज टॉपिक इज सरफेस एरियाज एंड वॉल्यूम्स पार्ट 4 फॉर क्लास 9 सीबीएसई. इन दिस वीडियो टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू वॉल्यूम ऑफ अ राइट सर्कुलर कोन एंड स्फीयर. लेट्स स्टार्ट. वॉल्यूम ऑफ अ कोन. द वॉल्यूम ऑफ अ राइट सर्कुलर कोन इज 1/3 of the volume of right circular cylinder of the same base and same height. Suppose ये एक सिलेंडर दिया हुआ है और इसमें हमने ये कोन बना दिया. रेडियस इसका आर है बेस का, हाइट एच है सिलेंडर की भी और कोन की भी. तो वॉल्यूम ऑफ अ कोन इक्वल टू सिलेंडर का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच. सो कोन का वॉल्यूम हो जाएगा 1/3 ऑफ पाई आर स्क्वायर एच. इसको प्रूफ ऐसे कर सकते हैं कि अगर सेम रेडियस और सेम हाइट के एक सिलेंडर है और एक कोन है, तो अगर हम कोन में कोई भी लिक्विड भर के ऊपर तक भरें और उसको हम सिलेंडर में पोर करें, तो जब तक हम तीन बार पोर करेंगे, फर्स्ट टाइम किया, सेकंड, थर्ड, तीन बार जब कोन भर के सिलेंडर में पोर करेंगे, तभी वो लिक्विड पूरा सिलेंडर में आएगा. इट मीन्स वॉल्यूम ऑफ अ कोन इक्वल टू 1/3 ऑफ वॉल्यूम ऑफ अ सिलेंडर. सो वी कैन से दैट वॉल्यूम ऑफ अ कोन इक्वल टू 1/3 पाई आर स्क्वायर एच. नाउ एग्जांपल नंबर फर्स्ट. फाइंड द वॉल्यूम ऑफ अ राइट सर्कुलर कोन विथ रेडियस 6 सेंटीमीटर एंड हाइट 7 सेंटीमीटर. सो वी नो दैट here radius r equal to 6 cm and height equal to 7 cm. We know that volume of a cone equal to 1/3 pi r square h. Substitute the value of r and h. We 1/3 pi equal to 22/7 into r 6 into 6 and h 7. 7 से 7 cancel and 3 से 6 2. So this is equal to 44 into 6 centimeter cube. Or this is equal to 264 centimeter cube. Centimeter cube is वॉल्यूम की यूनिट सेंटीमीटर क्यूब होती है. नाउ एग्जांपल नंबर सेकंड. इफ़ द वॉल्यूम ऑफ अ राइट सर्कुलर कोन ऑफ हाइट 9 सेंटीमीटर इक्वल टू इज 48 पाई सेंटीमीटर क्यूब, फाइंड द डायमीटर ऑफ इट्स बेस. नाउ हियर हाइट ऑफ अ कोन इक्वल टू गिवन है 9 सेंटीमीटर एंड volume equal to 48 pi centimeter cube. Let radius equal to r. We know that volume of a cone equal to 1/3 pi r square h, and this is equal to 48 pi. Volume हमें 48 pi दिया हुआ है. Then substitute the value of h, we get 1/3 pi into r square into h equal to 9 equal to 48 pi. Pi से pi cancel and 3 times. Now we have r square equal to 48/3. This implies r square equal to 16. Implies r equal to 4 centimeter. So now radius of the cone is 4 centimeter. Therefore radius of a cone equal to 4 centimeter. Now we want to find diameter. So does diameter of a cone equal to
2 times of radius 2r equal to 2 into 4 centimeter equal to 8 centimeter answer. Example number 3rd. The right triangle ABC with sides 5 cm, 12 cm and 13 cm. 5 cm, 12 cm and 13 cm is revolved about the side 12 cm. Find the volume of the solid so obtained. Means 12 cm वाली साइड से इसको अगर हम घुमाते हैं तो हमारे पास ये एक बन जाएगा कोन. इस तरह से ये घुमाएंगे तो हमारे पास ऐसा एक कोन बन जाएगा. मतलब 12 सेंटीमीटर वाली लाइन को फिक्स रखकर और सी से अगर हम इसको ऐसे घुमाएंगे, रोटेट करेंगे तो हमारे पास एक कोन बनेगा. हमें इसका वॉल्यूम फाइंड करना है. सो हियर रेडियस आर इक्वल टू 5 सेंटीमीटर, हाइट इक्वल टू 12 सेंटीमीटर. सो वी कैन से दैट वॉल्यूम ऑफ द सॉलिड सो ऑब्टेन्ड इक्वल टू 1/3 πr² h. And substitute the value of r and h, we get 1/3 pi equal to 22/7, r equal to 5 into 5 and h is 12. So 3 se cancel ho jayega, 3 4 times na centimeter cube volume. This is equal to 2200/7 centimeter cube, or this is equal to 314/7 centimeter cube. This is our answer. Example number 4th. A heap of wheat is in the form of a cone whose diameter is 10.5 meter and height is 3 meter. Find its volume. The heap is to be covered by canvas to protect from rain. Find the area of the canvas required. So in this question, diameter is given. So diameter of a cone equal to 10.5 meter. So radius, therefore radius equal to 10.5/2 meters equal to 105/2 meters equal to 21/4 meter. So this is the radius, and height is given. Height कितना दिया हुआ है? Height is equal to 3 meters. Height is 3 meters. Now we find volume. Volume of the heap of wheat. Volume equal to 1/3 pi r square h. Substitute the value of r and h, we get 1/3 into 22/7, r equal to 21/4 into 21/4 into h equal to 3. 3 se 3 cancel, 7, 3 times 4, 2, 2 se cancel karenge and 11. And this gives itna meter cube. So this is equal to 693/8 meter cube, or this is equal to 86.625 meter cube. Now next area of the canvas required, it means humko curved surface area nikalna hai, to uske liye hame cone ki slant height chahiye hogi.
क्योंकि उसमें एल आता है स्लैंट हाइट ऑफ द कोन. लेट एल इक्वल टू कितना होता है, अंडर रूट एच स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर. जब हम स्लैंट हाइट निकालते हैं तो क्योंकि ये कोन है, अगर सपोज हमारे पास ये हमारा आर है, ये हमारा एच है, ये एल है, तो ये एक राइट एंगल ट्राइंगल बना. तो एल स्क्वायर इक्वल टू एच स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर. सो एल इक्वल टू अंडर रूट एच स्क्वायर प्लस आर स्क्वायर. नाउ सब्स्टिट्यूट बोथ द वैल्यूज. सो एच इक्वल टू थ्री थ्री स्क्वायर प्लस आर इक्वल टू 21 अपॉन 21 अपॉन 4 होल स्क्वायर इतना मीटर. सो दिस गिव्स अंडर द रूट 9 प्लस 141 अपॉन 16 मीटर. इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा दिस गिव्स अंडर रूट 16 एलसीएम. ये सॉरी ये आ जाएगा 441. ये आता है 441. नाउ 141 प्लस 441 इतना मीटर्स. सो दिस इज इक्वल टू 16 का अंडर रूट कितना हो जाएगा 4, और ऊपर आ जाएगा रूट 585 मीटर्स. अब हमको इसका एरिया निकालना है. सो देयरफॉर एरिया ऑफ द कैनवास रिक्वायर्ड कितना होता है इसका सरफेस एरिया, पाई आर एल. तो हमारे पास पाई है 22/7, आर इक्वल टू 21/4 एंड एल इक्वल टू अंडर द रूट 585/4 मीटर स्क्वायर. इसको हम सॉल्व कर लेंगे. तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो 7 से ये कैंसिल हो जाएगा 3 टाइम्स और ये हो जाएगा 11. तो हमारे पास आ जाएगा 33 इंटू अंडर रूट 585 का रूट निकालेंगे तो हमारे पास आएगा 24.20/8 मीटर स्क्वायर. एंड दिस गिव्स जब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 99.825 मीटर स्क्वायर. सो दिस इज़ आवर आंसर. तो दिस इज एरिया ऑफ द कैनवास रिक्वायर्ड. नाउ वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर. सो वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर इक्वल टू 4/3 पाई आर क्यूब क्यूबिक यूनिट्स. और अगर मान लीजिए हेमीस्फीयर है, सो वॉल्यूम ऑफ अ हेमीस्फीयर इज हाफ ऑफ वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर. सो दिस इज इक्वल टू 2/3 पाई आर क्यूब क्यूबिक यूनिट्स. नाउ एग्जाम्पल नंबर 5th. फाइंड द वॉल्यूम ऑफ अ स्फीयर हुज रेडियस इज 21 सेंटीमीटर. हियर रेडियस इज गिवन, रेडियस इक्वल टू 21 सेंटीमीटर. We know that volume of a sphere equal to 4/3 pi r cube. Substitute the value of pi and r. We get 4/3 into 22/7 into 21 into 21 into 21 centimeter cube. 3 says 21 7 times and then 7. Now we have 4 into 22 into 21 into 21 centimeter cube, and this is equal to 38808 centimeter cube. So this is the volume. Now example number 6th. Find the volume of a sphere whose surface area is 154 square centimeter. Now here surface area of a sphere equal to
154 centimeter square. This is given. And we know that surface area of a sphere equal to pi 4 pi r square. ये होता ही हमें पता है. एंड आर इज़ द रेडियस. लेट आर बी द रेडियस. सो वी कैन राइट 4 पाई आर स्क्वायर इक्वल टू 154. दिस इज गिवन. सो दिस इम्प्लाइज 4 इंटू 22 अपॉन 7 इंटू आर स्क्वायर इक्वल टू 154. दिस इम्प्लाइज r square equal to 154 into 7 upon 4 into 22. 2 से कैंसिल कर दें, 11 से कैंसिल कर दें तो हमारे पास आ जाएगा 2 टाइम्स एंड 1 एंड 4, 14 टाइम्स. अगेन हम इसको 2 से कैंसिल कर दें तो 7 टाइम्स. सो ये हमारे पास आ जाएगा. दिस एम्प्लाइज आर स्क्वायर इक्वल टू 7 इंटू 7 अपॉन 4 एम्प्लाइज आर इक्वल टू 7 बाय 2 सेंटीमीटर. नाउ वी विल फाइंड वॉल्यूम. सो वी नो दैट वॉल्यूम ऑफ द स्फीयर इक्वल टू 4 अपॉन 3 पाई आर क्यूब. So this is equal to 4 upon 3 into 22 upon 7 into r equal to 7 by 2. So substitute the value of r, we get this centimeter cube. 7 से 7 cancel हो जाएगा and ये cancel हो जाएगा हमारे पास. Now we have this is equal to 22 into 7 into 7 upon ये भी 2 एक कैंसिल हो जाएगा 11 टाइम्स. सो इसको हम 11 लिखते हैं अपॉन 3 सेंटीमीटर क्यूब. एंड दिस इज इक्वल टू 539 अपॉन 3 सेंटीमीटर क्यूब. और दिस इज इक्वल टू 179.66 सेंटीमीटर क्यूब. दिस इज आवर आंसर. नाउ एग्जांपल नंबर 7. हाउ मेनी लीटर्स ऑफ मिल्क कैन अ हेमिस्फीयर बाउल ऑफ डायमीटर 10.5 सेंटीमीटर होल्ड. सो हियर डायमीटर इज गिवन. डायमीटर इक्वल टू 10.5 सेंटीमीटर. दिस इम्प्लाइज radius equal to 10.5 upon 2 centimeter equal to 105 upon 20 centimeter equal to 21 upon 4 centimeter. So this is a radius. And now ek hemisphere bowl hai. So वॉल्यूम हम कैलकुलेट करेंगे क्योंकि हमें बताना है कि कितना लीटर मिल्क आता है. तो हम इसके लिए वॉल्यूम कैलकुलेट करना पड़ेगा. सो वॉल्यूम ऑफ द हेमिस्फीयर कितना होगा 2/3 पाई आर क्यूब. एंड दिस इज इक्वल टू 2/3 इंटू 22/7 एंड आर इक्वल टू 21/4 इंटू 21/4 इंटू 21/4. 3 से 7 टाइम्स कैंसिल एंड 7 कैंसिल. 4 से 2 कैंसिल एंड 2 11. सो दिस इज इक्वल टू 11 इंटू 21 इंटू 21/4 इंटू 4 सेंटीमीटर क्यूब. सो दिस इज इक्वल टू 4851/16 सेंटीमीटर क्यूब. और दिस इज इक्वल टू 303.18 सेंटीमीटर क्यूब. हमें सेंटीमीटर क्यूब से हमें कितना लीटर्स में इसको चेंज करना है. सो
इसको लीटर्स में चेंज करने के लिए हम इसको 1000 से डिवाइड दे देंगे, इतना लीटर्स. सो दिस इज़ इक्वल टू 303.30318 liters. दिस इज़ आवर आंसर. तो इतना मिल्क वो होल्ड करेगा, मिल्क होल्ड बाय मिल्क होल्ड इन वो बोल. सो दिस इज़ आवर आंसर. नाउ नेक्स्ट एग्जांपल, अ डोम ऑफ अ बिल्डिंग. अ डोम ऑफ अ बिल्डिंग इज इन द फॉर्म ऑफ अ हेमिस्फीयर. फ्रॉम इनसाइड इट इज वाइट वॉश्ड एट अ कॉस्ट ऑफ रुपीज 498.96. इफ द कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग इज रुपीज 2 पर स्क्वायर मीटर, फाइंड द इनसाइड सरफेस एरिया ऑफ द डोम एंड सेकेंड द वॉल्यूम ऑफ द एयर इनसाइड द डोम. नाउ लेट आर मीटर बी द इनर रेडियस ऑफ द डोम एंड वी नो दैट इनसाइड सरफेस एरिया ऑफ द डोम, इनसाइड सरफेस एरिया ऑफ द डोम, क्योंकि डोम हेमीस्फेयर है तो इनसाइड सरफेस एरिया हो जाएगा 2πr² meter² एंड सो देयरफॉर कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग इक्वल टू कितना हो जाएगा, क्योंकि ₹2 पर स्क्वायर मीटर है तो 2 into जितना सरफेस एरिया होगा इतना रुपीज़, 2πr². सो दिस इज इक्वल टू रुपीज़ 4πr², बट हमें गिवन है कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग. कितनी कॉस्ट गिवन है, 498.96. सो दिस इज इक्वेशन नंबर 1 एंड दिस इज इक्वेशन नंबर 2, ये हमें गिवन है. सो फ्रॉम इक्वेशन नंबर 1 and 2 वी गेट, क्योंकि दोनों सेम चीज़ है, कॉस्ट ऑफ वाइट वॉशिंग एक गिवन है, एक हमने थ्योरेटिकली कैलकुलेट किया. सो 4πr² इक्वल टू 498.96. दिस इम्प्लाइज 4 into 22/7 into r² इक्वल टू 498.96. दिस इम्प्लाइज r² इक्वल टू 498.96 into 7/4 into 22. इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 39.69 एंड दिस इम्प्लाइज r = 6.3 meter. हमारे पास r आ गया. नाउ वी हमें दो चीज़ फाइंड करनी है, इनसाइड सरफेस एरिया ऑफ द डोम एंड वॉल्यूम ऑफ द एयर इनसाइड द डोम. क्योंकि हेमीस्फेयर है तो इसका हम फर्स्ट पार्ट ए पार्ट कैलकुलेट करेंगे. इनसाइड सरफेस एरिया ऑफ द डोम दिस इज इक्वल टू कितना होगा, 2πr², क्योंकि हेमीस्फेयर है. सो 2 into 22/7 एंड r इक्वल टू 6.3. सो 6.3 into 6.3 meter square.
एरिया को हमेशा हम मीटर स्क्वायर में लेते हैं, तो इतना मीटर स्क्वायर। इसको कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा दिस इज़ इक्वल टू 249.48 मीटर स्क्वायर। सो दिस इज़ आवर आंसर। ए का आंसर आ गया हमारे पास। देन बी, बी इज़ वॉल्यूम ऑफ एयर इनसाइड द डोम। वॉल्यूम निकालना है तो कितना होगा, क्योंकि वो भी हेमिस्फीयर के लिए निकालना है, तो 2/3 पाई आर क्यू, दिस इज इक्वल टू 2/3 इंटू 22/7 इंटू आर इक्वल टू 6.3, 6.3 इंटू 6.3 इंटू 6.3 मीटर क्यूब। एंड दिस गिव्स, इसको हम कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 523.908 मीटर क्यूब, मीटर क्यूब। एंड दिस इज आवर आंसर। तो टुडे आई हैव फिनिश्ड दिस चैप्टर। देयर आर 4 पार्ट्स ऑफ दिस चैप्टर। ऑल पार्ट्स लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। एंड इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम और डाउट्स रिलेटेड टू दिस टॉपिक, प्लीज कमेंट बिलो। आई विल ट्राई टू रेस्पॉन्ड। वंस अगेन, प्लीज लाइक माई वीडियो एंड हिट द बेल आइकन टू नॉट मिस द अपकमिंग वीडियोज़। थैंक यू।